हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। वीडियो देखने से पहले सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलो आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। आज मैं कुछ चीज़ें ट्रेडिंग के लिए रखना चाहता हूँ। अगर आपको चाहिए तो फिर अपना यूज़र नेम कॉमेंट में बताइए। सबसे पहले है मेरा जायंट क्रिप्टेड कित्सुने। इसके लिए अगर कुछ ऑफ़र है तो फिर मुझे कमेंट्स में बताइए। उसके बाद आती है मेरी नंबर 1 रेनबो मून कैट। इसके लिए मैं पैसे एक्सेप्ट नहीं करना चाहता, आपको इसके लिए बस पेट्स देने होंगे। और फिर आती है मेरी 878 स्टारफिश। ये बहुत मुश्किल से पाएगी, तो फिर इसके लिए कुछ अच्छा ऑफर चाहिए। एंड आई एम होस्टिंग अ गिव अवे, सो इफ यू वांट टू टेक पार्ट, कमेंट योर यूजर नेम डाउन एंड मे बी